दोस्तों आपका स्वागत है मेरे चैनल रैम की टैग में। दोस्तों ये इंटेक्स का होम थिएटर है। इसके सब वूफर में आवाज़ फटी हुई आ रही है। तो जानते हैं इसकी फटी हुई आवाज़ आने का क्या कारण है। तो आइए जुड़े रहिए मेरी वीडियो के साथ। तो देखते हैं, इसके लिए हमने इसको बजा कर चेक करते हैं। तो इसमें फटी हुई आवाज़ दिखाई दे रही थी, महसूस हो रही थी दोस्तों, सुनाई दे रही थी। मेरा कहना ये है कि मेरी इसमें वीडियो क्वालिटी थोड़ी अच्छी नहीं है, परंतु जो समस्या है मैं उसका समाधान बताऊंगा आपको। तो इसमें देखो, इसको खोल कर देखते हैं तो आपको इसमें दिखाई देगा इसका क्या कारण था आवाज़ फटी हुई था। देखिए दोस्तों, इस तरह आपको दिखाई दे रहा है। इसके स्पीकर को देखेंगे तो इसके स्पीकर की जो पेपर होती है, बफर, सब बफर का जो पर्दा है वो फट चुका है। फटे हुए होने के कारण इसमें से आवाज़ फटी फटी आ रही है और आवाज़ अच्छी नहीं आ रही है सब बफर की। तो इसके लिए दोस्तों हम इसको रिपेयर करेंगे, और रिपेयर करने के लिए हम इस पेपर को खोलेंगे। खोलने के बाद देखिए इस तरह का पेपर इसमें लगाएंगे, और जिसके लगाने के बाद हम इसको बजा कर चेक करेंगे और हमारी आवाज़ अच्छी आने लगेगी। दोस्तों अधिकांश ये चीज़ चूहों के काटने से या ज़्यादा तेज़ आवाज़ में सबवूफर का इस्तेमाल करने से आवाज़ कटने लगती है। ये देखिए दोस्तों, मैंने इसको स्पीकर को बना लिया है, मैंने इसको बनाता हुआ दिखाया है। परंतु आप इसको बनता हुआ देखना चाहते हैं तो मैंने स्पीकर बनाने की वीडियो भी बना रखी है मेरे इस चैनल पर। आप स्पीकर बनाने की वीडियो देख सकते हैं कि किस तरह से मैंने ये स्पीकर बनाया है। ठीक है दोस्तों, तो इस तरीके से आपको स्पीकर बनाने की वीडियो मिल सकती है। तो मैंने स्पीकर को बना लिया है, और मैंने बनाने के बाद इसको फिट किया है। इसके ऊपर ये डस्ट कैप लगाऊंगा जिससे इसमें धूल मिट्टी ना जाए, और ये 100 कैप भी कहते हैं इसको। तो इसको लगाने के बाद दोस्तों हम इसको चेक करेंगे। जैसे हमने इसको खोला था, इसका फ्रंट का कवर जो हम इसको दोबारा से लगा देंगे, ये इंटेक्स का। अब हम इसको चेक करेंगे तो दोस्तों इसकी आवाज़ बहुत अच्छी महसूस होगी हमें। दोस्तों वीडियो क्वालिटी और कैमरे की क्वालिटी अच्छी ना होने के कारण इसकी आवाज़ आपको सुनाई नहीं दे रही है, परंतु हमारी समस्या का समाधान हो चुका है दोस्तों। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें और कमेंट ज़रूर करें। इससे दोस्तों मुझे पता लगेगा आप मेरी वीडियो के बारे में क्या विचार रखते हैं। धन्यवाद दोस्तों।